फैक्ट नंबर 1 ए पक्षीर ना हूँ ब्लू हेडेड पैरोट। ए पक्षीर बंचार कैपेसिटी 40 वर्ष जाए रही थाए। नंबर 2 ब्लू हेडेड पैरोट पक्षीर गर्भधारण समय 24 दिन नहीं कि 26 दिन जाए होता है। नंबर 3 ब्लू हेडेड पैरोट पक्षी अधिकांश अमेरिका देश में देखा मिलता। नंबर 4 ब्लू हेडेड पैरोट पक्षीर ओजन 250 ग्राम जाए होता है। नंबर 5 ब्लू हेडेड पैरोट पक्षीर साइंटिफिक ना हूँ पियोनस मेन्स्ट्रस। जदि भिडियोटी भल लगे कमेंट निश्चय कहतु आ भिडियो को लाइक करंतु एवं चैनल को सब्सक्राइब भी निश्चय करंतु।